इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको बता दें, उत्तराखंड से आ रही है। उत्तराखंड के चमोली जिले में बद्रीनाथ के पास माना गांव, जहां पर ग्लेशियर टूटने से बड़ा हादसा हुआ है। आपको बता दें कई मजदूर दबे होने की आशंका है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े हैं एडिटर इन चीफ नीरज शर्मा। नीरज शर्मा, क्या कुछ अपडेट आपके पास है इस हादसे को लेकर? देखिए, ये पूरा मामला उत्तराखंड के चमोली का है और मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाता हूँ। ये जो माना है, यही माना विलेज के पास में ये ग्लेशियर ब्रेक हुआ है, एवलांच आया है और ये ठीक यहाँ पर पास में से ही अलकनंदा रिवर गुजरती है। ये जो मैं आपको अपने माउस के जरिए जो आपको दिखा रहा हूँ, ये अलकनंदा यहाँ से गुजरती है और यही आगे चल करके गंगा बनती है। इसी माना विलेज से ठीक पहले जो है 1 किलोमीटर पहले ही जो है आर्मी का कैंप है। आर्मी के कैंप से भी ठीक पहले वहाँ पर बर्फ़ हटाने का काम चल रहा था, सड़क की मरम्मत की जा रही थी और एक प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर के 57 मजदूर जो हैं वहाँ पर काम कर रहे थे। लेकिन सडनली आज सुबह वहाँ पर एवलांच आया और बताया जा रहा है कि एवलांच के कारण जो 57 मजदूर हैं वो दब गए हैं। उनमें से 10 लोगों को तो बचा लिया गया है, बाकी 47 के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर तेज है। प्रशासन का पूरा अमला वहां पर मौजूद है, बीआरओ की टीम भी वहां पर मौजूद है और इस कोशिश की जा रही है कि हर एक को बचाया जाए। फिलहाल कितने लोगों के हताहत होने की खबर है ये सामने तो नहीं आई है, लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन मौके पर तेज है। साल 2021 में भी इस तरह का एक बड़ा ग्लेशियर का हादसा वहां पर हुआ था चमोली में ही। तब जो है बड़ी क्षति हुई थी, कई लोग, सैकड़ों लोग मारे गए थे उस हादसे में और एक बार फिर से यह हादसा, नया हादसा ग्लेशियर ब्रेक होने का ये घटना सामने आया है, जिसकी वजह से चिंता बढ़ गई है। जी, ये बड़ी खबर है उत्तराखंड से। आपको बता दें आज सुबह ये घटना घटी, वहां पे ग्लेशियर टूटने से ये बड़ा हादसा हुआ। कई मजदूर अभी वहां पे दबे हुए हैं। रेस्क्यू करने के लिए डिजास्टर मैनेजमेंट की टीम ग्राउंड जीरो पर है। 10 लोगों को बचाया जा चुका है, अभी लोगों को और बचाने की कोशिश जारी है, रेस्क्यू जारी है। पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। देखते रहें वन नेशन वन ग्रुप न्यूज।